हेलो मॉम्स, वेलकम टू बेबी पालन पोषण। आज मैं फिर से लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए एक नया वीडियो। और आज के वीडियो का टॉपिक है कफ के ऊपर, जिसमें मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ कुछ होम रेमेडीज जो काफी इफेक्टिव है कफ की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए। तो वीडियो पे बने रहें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। ठंड के मौसम में जो है सर्दी खांसी बिल्कुल आम है, अक्सर बच्चों को होती रहती है। और कहीं ना कहीं इसका मेन रीजन है कि टेम्परेचर इतना ज्यादा फ्लक्चुएट करता है। जैसे कि सुबह के टाइम जो है थोड़ी धूप खिली हुई होती है तो ठंड थोड़ा कम होता है, और जैसे जैसे शाम ढलती है रात को ठंड बढ़ जाती है। तो इस टेम्परेचर फ्लक्चुएशन की वजह से जो है सर्दी खांसी बच्चों को हो जाती है, और ये बहुत ही कॉमन है। लेकिन अक्सर हम देखते हैं कि जब बच्चे को सर्दी तो ठीक हो जाती है, लेकिन खांसी की प्रॉब्लम अक्सर रह जाती है। और खासकर जब बच्चे रात को सोने जाते हैं तब ये समस्या और भी ज्यादा बढ़ जाती है। और खांसी अगर बच्चे को लगातार होती रहे तो बच्चे नींद नहीं ले पाते हैं, और नींद नहीं लेने की वजह से बच्चे की इम्यून सिस्टम वीक होती है। तो इसीलिए आज मैं आप लोगों के साथ कुछ होम रेमेडी शेयर करूंगी जो काफी इफेक्टिव है इस खांसी की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए। पहली रेमेडी है वो है हनी। हनी खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है, कह सकते हैं कि एक रामबाण इलाज है। क्योंकि हनी में जो है एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है, और हनी का जो मीठा स्वाद है वो लार बनाता है, और जिसकी वजह से जो म्यूकस यानी जो भी बलगम बन रही होती है वो पतला होता है और शरीर से बहुत आसानी से बाहर निकल जाता है। इसलिए अगर आपके बच्चे को खांसी की प्रॉब्लम हो रही है तो बच्चे को आप रात को सुलाने से पहले 1 चम्मच हनी पिला दें, जिससे खांसी की समस्या को ठीक करने में काफी लाभ होगा। अगर आपका बेबी 1 साल से छोटा है तो बच्चे को हनी नहीं दें, क्योंकि हनी जो है वो सिर्फ 1 साल से ऊपर के बच्चों के लिए ही रिकमेंडेड है। जो दूसरी रेमेडी है वो है अदरक। अदरक भी जो है खांसी को ठीक करने के लिए काफी इफेक्टिव रेमेडी है, लेकिन अदरक का स्वाद थोड़ा तीखा होता है, जिसके कारण यह बच्चों को पसंद नहीं आता है। तो आप जो है अदरक का रस निकाल दें और उसमें थोड़ा सा हनी मिला करके बच्चों को दें, क्योंकि अदरक में जो है एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होती है जो काफी इफेक्टिव है खांसी को ठीक करने के लिए। तो इसी तरीके से बच्चे को रात को सुलाने से पहले आप अदरक के रस में थोड़ा सा हनी डाल करके बच्चे को पिलाएं, और बच्चे को आप सिर्फ 1 चम्मच ही पिलाएं, ये काफी है। रेमेडी है वो है हल्दी वाला दूध। हल्दी में जो है एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है और एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज होती है, जो किसी भी तरीके के फंगल इन्फेक्शन को या फिर वायरल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए काफी इफेक्टिव है। तो आप बच्चे को रात को सुलाने से पहले हल्दी वाला दूध जरूर पिलाएं। आप 1 गिलास दूध गर्म कर लें, उसमें 1 चुटकी हल्दी डाल दें और इस दूध को बच्चे को पिलाएं रेगुलरली। अगर आप विंटर के टाइम में बच्चे को हल्दी वाला दूध पिलाते हैं तो बच्चे को जो है कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम भी अगर हो रही है तो वो भी ठीक हो जाएगी। खांसी की प्रॉब्लम हो रही है तो उसमें भी ये काफी इफेक्टिव है। जो नेक्स्ट रेमेडी है ये आप 1 साल से छोटे बच्चे के लिए भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक पैन लेना है, उसमें आप 1 चुटकी अजवाइन डाल दें, 2-3 लहसुन की कलियां डाल दें और इसको आप हल्का सा भून लें। जब इसमें से गंध आने लगे तो उसे निकाल लें और इसे थोड़ा सा ठंडा होने दें। उसके बाद एक सूती कपड़े में से बांध लें, और बच्चे जहां पर सोते हैं यानी जहां पर आप बच्चे को सुला रहे हैं उसके पिलो के पास इस पोटली को आप रख दें। इसकी जो खुशबू है वो बच्चे के नाक के अंदर जाएगी, जिससे बच्चे को खांसी की अगर प्रॉब्लम हो रही है तो उसमें काफी राहत मिलेगी। क्योंकि जो इसकी खुशबू होती है उसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होती है जो कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए काफी इफेक्टिव है। जो मेरी नेक्स्ट रेमेडी है कि आप बच्चे को स्टीम दें। स्टीम जो है वो काफी इफेक्टिव है, लेकिन हम अक्सर जो है डरते हैं, क्योंकि गर्म पानी का भाप जो है बच्चे को देने में थोड़ा खतरा होता है, हमें काफी अलर्ट रहना पड़ता है। तो अगर आपका बेबी बड़ा है तो आप एक पतीले में जो है गर्म पानी कर ले और उससे बच्चे को भाप दें। हमेशा ध्यान रखें जब भी आप बच्चे को स्टीम दे रहे हैं तो आप खुद बच्चे के साथ बैठें और बच्चे पे है अपनी निगाहें रखें, ताकि कुछ भी जो है गलत ना हो। साथ ही अगर आपका बेबी छोटा है तो आप जो है बाथरूम को एज ए स्टीमर यूज कर सकते हैं। आप बाथरूम में जो है गर्म पानी का टैप खोल दें, और जब पूरी तरीके से बाथरूम में स्टीम बन जाए तो आप उसमें जाकर के जो है बच्चे को लेकर बैठें और 15-20 मिनट बैठें। इससे भी जो है स्टीम जो है बच्चे ले लेंगे, और बच्चे को अगर खांसी की प्रॉब्लम है तो वो भी काफी हद तक ठीक हो जाएगी। नेक्स्ट रेमेडी है जो मैं पर्सनली खुद भी यूज करती हूँ अपने बच्चे के लिए, सिर्फ बच्चे के लिए नहीं, मैं खुद भी और मैं अपनी पूरी फैमिली को जो है ये देती हूँ, और ये काफी इफेक्टिव है कफ की प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए। तो विंटर के टाइम में तुलसी का सेवन जरूर करें। तुलसी में जो है मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती है, और तुलसी जो है वो काफी इफेक्टिव है किसी भी तरीके के वायरल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए।
तुलसी का काढ़ा आप ले सकते हैं, तुलसी का चाय ले सकते हैं, या फिर अगर आप बच्चे को देना चाहते हैं तो सिंपली तुलसी को क्रश करके उसका रस निकाल करके और आप डेली बच्चे को इस तुलसी के रस को पिलाएं, जिससे जो है बच्चे को कभी भी कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं रेगुलरली अपने बेटे को जो है तुलसी का रस देती हूँ, चाहे उसे सर्दी जुकाम हो या ना हो। मेरा ये डेली रूटीन है और मैं डेली करती हूँ, जिससे उसे बहुत ही कम जो है सर्दी खांसी से सफर करना पड़ता है। जो मेरी नेक्स्ट रेमेडी है वो है लेमन और हनी। लेमन में विटामिन सी होता है और विटामिन सी हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने के लिए काफी अच्छा होता है। तो आप नींबू के रस में थोड़ा सा शहद मिला दें और उसे गर्म पानी में मिक्स करके बच्चे को पिलाएं, जिससे जो भी म्यूकस बन रही होती है वो सारी म्यूकस जो है मेल्ट हो जाती है और पॉटी के थ्रू या वॉमिट के थ्रू जो है वो निकल जाती है। तो लेमन एंड हनी भी आप बच्चे को रेगुलरली दे सकते हैं, जो कि कफ को ट्रीट करने के लिए काफी इफेक्टिव है। अगर बेबी ब्रेस्ट फीड पे है, यानी अगर बच्चा 6 मंथ से छोटा है, तो हम सिर्फ बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क देते हैं और ब्रेस्ट मिल्क भी जो है वो काफी इफेक्टिव है कोल्ड एंड कफ को ट्रीट करने के लिए। इसके अलावा जो मदर्स हैं, यानी जो मदर्स ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स हैं, वो अपने डाइट में टर्मेरिक मिल्क, गर्म पानी, सूप, ये सारी चीजें ऐड करें। और अगर बेबी जो है 6 महीने से बड़ा है, सॉलिड लेना शुरू कर चुका है, तो आप बच्चे को टर्मेरिक मिल्क, सूप, ये सारी चीजें विंटर के टाइम में जरूर दें, ताकि बच्चे की इम्यून सिस्टम स्ट्रांग हो। और अगर बच्चे को इस तरीके की किसी भी तरीके की इन्फेक्शन होती है तो बच्चे से फाइट कर पाए और जल्दी हील कर पाए। अगर बच्चे को खांसी की समस्या ज्यादा हो रही है, बच्चे के खांसने से घरघराहट की आवाज आ रही है, तो बिल्कुल भी देर ना करें, तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाएं, क्योंकि कई बार सर्दी खांसी से बच्चों में निमोनिया होने का भी खतरा होता है। तो इस टाइम रिस्क बिल्कुल भी नहीं लें, होम रेमेडीज ट्राई करें। अगर बच्चा ठीक हो जाता है तो ठीक है, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि ठीक नहीं हो रहा है, ये प्रॉब्लम दिनों दिन बढ़ती जा रही है, तो जरूर से जरूर अपने डॉक्टर को दिखाएं। तो आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।